जंगल में एक हरा भरा पेड़ था। उस पर एक तोता रहता था। उसका सबसे अच्छा दोस्त था कायल, एक छोटा सा चिड़िया। दोनों एक ही घोंसले में रहते थे, बातें करते, हंसते खेलते। लेकिन कायल कभी कभी उड़कर दूसरे पेड़ों पर चला जाता, नए दोस्तों से मिलने। तोते को तब अकेलापन महसूस होता, पर वह जानता था कि सच्ची दोस्ती दूरी से कमजोर नहीं होती। एक दिन तेज बारिश आई, कायल फंस गया। तोते ने उड़कर उसकी मदद की और दोनों